चलिए, मैं रामकृष्ण वर्मा फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं उत्सव चिकित्सा क्लास में। आज के वीडियो में हम टॉपिक पर कवर करेंगे खांसी के लिए, जिसका कुछ ट्रीटमेंट के बारे में बताएंगे खांसी के लिए। तो चलिए सुनिए। आज मैं कफ डायल सिरप लेके आया हूं। कफ डायल, जिसका इस्तेमाल खांसी के लिए किया जाता है, सूखी खांसी, गीली खांसी, दोनों के लिए अपन कफ डायल का उपयोग करेंगे। इसके साथ साथ में अपन लीवोसिटिजन टेबलेट भी लेंगे। मैं बता देता हूं, ये है मोन्टाल्स एल। ये अपन को लगभग 151 की एमआरपी में मिल जाएगा। अपन इसको एक टेबलेट डेली लेने की सलाह दी जाती है। अगर छोटे बच्चों को पिलाते हैं, 6 बरस से 12 बरस के बीच वालों को खिलाते हैं तो आधी टेबलेट दी जाएगी। और 12 वर्ष से ऊपर वाले हैं तो इसको एक टेबलेट लेने की सलाह दी जाती है। ये टेबलेट किसी खुद के वेस्ट से ना लें, डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसका उपयोग करें। इसको साथ में एंटीबायोटिक भी ले सकते हैं, जैसे एंटीबायोटिक में सिफ्रिजाइन भी ले सकते हैं या एमोक्सासिलिन ले सकते हैं। कई एंटीबायोटिक आती है, कोई भी एक एंटीबायोटिक्स भी साथ में चलाइए। और ये मैंने बताया है मोन्टाल्स लीवोसिटिजन टेबलेट भी लीजिए। और सुबह शाम अगर बड़ों को पीना है तो 2 ढक्कन सिरप उपयोग करेंगे, और छोटों को पीना है तो 1 ढक्कन सिरप उपयोग करेंगे। चलिए, इसके बाद मैं अगले वीडियो में मिलूंगा। अगले वीडियो में अगला ट्रीटमेंट कवर करूंगा। ठीक है, जय हिंद।